दोस्तों मुंबई इंडियंस और गुजरात टाइटंस के बीच मैच में बारिश आ गई और आखिर में यहाँ पे तेज तूफान थी और यहाँ पे मैच को थोड़े टाइम के लिए यहाँ पे रोकना पड़ा। अब आपको बताते कि इस मैच में होगा क्या, बारिश क्या रुकेगी कि नहीं। तो आपको बताते कि बारिश सिर्फ 1 घंटे चलेगी और 1 घंटे के चलने के बाद एक क्वेश्चन आएगा कि क्या यहाँ पर जो स्टाफ होंगे वो जमीन को सुखा सकेंगे, क्या यहाँ पर मैच को खेला जा सकेगा। क्योंकि जो कट ऑफ टाइम आपने कल के मैच में देखा था वो 11:30 या 11 बजे तक ही था। तो वहां पर जो डिसीजन लिया रहेगा 5-5 ओवर का मैच, जो पिछला मैच था उसमें दोनों को यहाँ पे 1-1 पॉइंट दिए गए थे। अब देखना होगा कि क्या यहाँ पर मैच होगा कि नहीं। अब बारिश हुई है, बारिश तो रुक जाएगी लेकिन क्या ग्राउंड यहाँ पे जल्दी जल्दी से सूख जाएगा।